फ्रेंड्स, कैसे आप सब। वेलकम बैक एट माय होम इजी रेमेडीज़ चैनल। प्लीज़ सब्सक्राइब मी एंड आगे भी आप मेरी वीडियोस देखते रहिए। अगर आपके लिए कोई क्वेश्चन है, आप मुझसे कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, किसी की रेमेडी जानना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। मैं आपकी क्वेरी के हिसाब से अगली वीडियो आपके हिसाब से बनाऊंगी। आप प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, कमेंट पे मुझे बताते रहिए और मेरी रेमेडीज़ आपको जल्दी से जल्दी फ़र्क देंगी। दिस इज़ माई प्रॉमिस। चलिए, आज हमारी रेमेडी है कफ खांसी, जो कि बहुत आम है, चलती रहती है, छोटे से छोटे बच्चे, बड़े के बड़े से चलती रहती है। तो चलिए, अब हम आपको बताते हैं कफ के लिए रेमेडी। पहले हम अदरक लेंगे, अदरक का टुकड़ा, इसे हम कद्दूकस कर लेंगे। अच्छे से कद्दूकस कर लेना है अपने, कम से कम कद्दूकस करके इसका रस आधे से 1 चम्मच ज़रूर निकले, इतना कद्दूकस हमने करना है इसे कद्दूकस करने के बाद हमने 2 या 3 तुलसी के पत्ते लेने हैं। इसे अब चाहे कद्दूकस करना चाहते हैं कद्दूकस कर लीजिए, नहीं कद्दूकस करना चाहते हैं तो आप इसे इस रेमेडी के साथ ऐसे ही खा लेना। कद्दूकस करने में मुश्किल होगा, शायद आप इसे ऐसे ही खा लेना। फिर हम इसका रस निकालेंगे, इसमें डालेंगे। ये देखो, इतना रस बहुत है, ज़्यादा कड़वा मत कीजिए। इतना रस निकाल के हम इसमें थोड़ी सी जवैन डालेंगे और 1 चम्मच डाबर हनी, इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मिक्स इट वेल, बहुत अच्छे से। और इसके साथ है तुलसी का पत्ता, ये खा लेना। इससे तुलसी को वैसे भी आप चाय में डालें तो भी इसका कफ आपका ठीक हो जाता है। इसे आप मिक्स करके खाएं, 1 चम्मच, और 1 पत्ता तुलसी का ले तो इससे आपका कफ ठीक हो जाएगा। प्लीज़, थैंक यू फ्रेंड्स, आज की रेमेडी के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल एंड पुट इन कमेंट इन माई, चेक ऑल्सो माई डिस्क्रिप्शन बॉक्स फॉर more remedies. Thank